फैक्ट नंबर 1, एक गिलहरी का जीवन काल 9 साल तक होता है। फैक्ट नंबर 2, बिल्ली के पेशाब में फास्फोरस होता है, इसीलिए ये अंधेरे में चमकता है। फैक्ट नंबर 3, एक कांटेदार जंगली चूहा हिजहॉग का दिल और सदन 1 मिनट में 3000 बार धड़कता है। फैक्ट नंबर 4, 1388 ईस्वी में फ्रांस के लोगों के द्वारा एक सुअर को एक बच्चे के कत्ल के दोष में फांसी पर लटका दिया गया था। फैक्ट नंबर 5, ऊँट की 3 पलकें होती है ताकि रेगिस्तान में तेज हवा से उड़ती हुई धूल से अपने आप को बचा सके। ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।